एक निकाई का एसी है, ऐसी कंडीशन देखें। कस्टमर कहता है मेरा नया एसी है, 1 साल हुआ मुझे लगाए हुए, भाई ये कूलिंग क्यों नहीं कर रहा। भाई नए होने से क्या होता है, इसकी कंडीशन देखो, पूरा डस्ट के साथ प्लास्टर है। अभी इसकी सर्विस करेंगे तो देखना इसके बाद इसका जो असल नीचे है वो क्या, एसी नो डाउट नहीं है, लेकिन भाई नए एसी होने से कुछ नहीं होता है। आपको 1 साल में लाजम 2 सर्विस आपको लाजम करवानी है। अभी देखते हैं क्या निकलता है इसमें से।